बाज़ औक़ात सांस लेने के दौरान गिर्दो गुबार के ज़रात या फिर कुछ नामौजू गैसें हमारे फेफड़ों में पहुंचने की कोशिश करती हैं, जो सांस लेने के अमल के लिए काफ़ी नुकसानदायक साबित हो सकती हैं। कुदरत की जानिब से हमारे जिस्म के अंदर हवाई रास्ते में कुछ ऐसे सेल मौजूद होते हैं जो ज़रात या ऐसी गैसों को महसूस करते ही फेफड़ों में काफ़ी मिकदार में हवा का प्रेशर पैदा करते हैं और बहुत तेज़ रफ्तारी से इन ज़रात वगैरह को नाक के रास्ते बाहर निकाल देते हैं। यहीं से पता चलता है कि छींक हमारे सांस लेने के अमल को दुरुस्त बनाने में अहम किरदार अदा करती है और बेशक ये इंसान के लिए कुदरत का अनमोल तोहफा है।